कर रहे थे फ्यूज पास एसी जनरेटर. यशिका, व्हाट इज एन एसी जनरेटर एंड ऑन व्हाट प्रिंसिपल इज इट बेस्ड? यशिका, व्हाट इज द प्रिंसिपल ऑफ एसी जनरेटर एंड व्हाट इज द प्रिंसिपल? यशिका, AC generator is a device that converts electrical energy into mechanical energy into electrical energy, reverse of electric motor, right? And the principle, it is based on principle of EMI, electromagnetic induction. ठीक है, ये आपको पता है, कल हमने working भी कर ली थी. Now theory, we proved through the working that the current that is produced is that is alternating in nature. It is changing direction after every half rotation, right? Now we are going to prove it mathematically that the EMF produced is alternating in nature. We are going to prove it mathematically. ठीक है, चलिए. So theory of AC generator. अब flux कितनी है? B dot A. ठीक है, flux we can write B A cos theta. Theta is equal to omega t. BA cos omega t, and if there are n number of turns, then it will be NBA cos omega t. And there is one special case of AC generator that if we take two sets of carbon brushes and slip rings, then two alternating EMFs will be produced that will be mutually perpendicular to each other. Okay, if we take three sets of carbon brushes and slip rings, then three alternating EMFs will be produced by AC generator and they will be at an angle of 120 degree each. ठीक है, like this. तो वो जो उनका phase है accordingly change हो जाएगा. So if we use two sets of carbon brushes and slip rings, then two alternating EMFs will be produced. If three sets we are using, then three and so on. And such an AC generator is called polyphase AC generator. ठीक है, this type of AC generator is called polyphase AC generator. So there are n number of turns in the coil, suppose. So this will be the flux. So induced EMF, according to Faraday's law, induced EMF is minus d phi by dt. Induced EMF is minus d phi by dt. So differentiate NBA cos omega t. Actually take NBA outside. So what is d by dt of cos omega t? What will be d by dt of cos omega t, Harsimar? Harsimar, what will be d by dt of cos omega t? Tell me. What will be d by dt of cos omega t, Harsimar? अरे ये तो बहुत ही सिंपल है. Cos omega t का डेरिवेटिव क्या होगा? Yes. नहीं आता? मयंक आप बताओ. What will be derivative of cos omega t? सर पूरी मेडिकल. हाँ जी. Harsimar जी क्या कह रहे हो आप? What will be d by dt of cos omega t? That will be minus omega sine omega t. That will be minus omega sine omega t. So we write here minus NBA minus omega sine omega t. Minus minus cancel हो गया. NBA omega sine omega t. This is our equation number one. So this is the equation of our EMF. This is the equation of our EMF, right? अब maximum कब होगी? Maximum E will be equal to peak value. Peak value को हम E naught से denote कर रहे हैं ना? When sine omega t is one. So put in equation number one, E is equal to E naught and sine omega t equal to one. Okay, so you get E naught is NBA omega. So please note it down, very very important from point of view of numericals as well. Ki jo induced EMF ki peak value hai produced by AC generator is given by NBA omega.
सो इन न्यूमेरिकल प्रॉब्लम वील बी यूजिंग दिस एक्सप्रेशन एज सच. इसको नोट कर लो, दैट विल बी एन बी ए ओमेगा. सो पुट इन इक्वेशन नंबर वन एन बी ए ओमेगा, दैट इज ई नॉट. वी गेट ई इज इक्वल टू ई नॉट साइन ओमेगा टी. So this is the equation of induced EMF which is produced by AC generator, and we can say that this is alternating energy. Okay, so in the theory of AC generator, we have mathematically proved that the EMF that is produced is really alternating in nature because it is obeying this equation, which is the equation of alternating EMF. E is equal to E naught sin omega t. It is obeying that equation. That's why. Is that clear? देख लीजिए ध्यान से. Have a look at this. So this is the whole theory of AC generator. ये बहुत ही important है, तो इसको आप जरूर करिए. ठीक है, all right. So with this our unit is over. ठीक है, हमारा EMI and AC that unit is over now, and we are supposed to do the exercise now. So any doubt first of all? Any doubt if you have, you can share. You can ask if there is any doubt. Yes, students, hai koi doubt? Puch lo agar koi doubt hai to. Yes, do you have any doubts? Pure unit mein se koi doubt hai theory ka, to puch sakte ho aap. Yes, come up. No doubts. Okay, then I'm going to share the exercise with you. So alternating current and EMF. I hope you are having NCRT. When we complete a unit, please go through the NCRT once. एक बार उसको नजर मार दिया करो NCRT. ठीक है? See its examples that are given. Okay, exercise we are going to do, but see the examples always. This is LC oscillator. Okay. Chaliye. This is transformer. Now we come to the exercise. So question number 7.1. A 100 ohm resistor is connected to 220 volt 50 hertz AC supply. What is RMS current? What is net power consumed over a full cycle? So if you see, this is an AC circuit, but only resistor has been connected to it. So that means this is a purely resistive circuit. Okay? So this is AC circuit containing resistance only. AC circuit containing resistance only. So what is the formula in AC circuit containing resistance only for the peak value of current? पहले दिया क्या हुआ है आपको EV? I told you कि जो voltage supply given होती है वो आपका EV होता है, जो 220 volt है वो virtual EMF given है. Resistor is 100 ohm. Resistor is 100 ohm. What is RMS current? Means we are to find IV. And what is the power consumed over a full cycle? Average power consumed over a full cycle. चलो आप मुझे बताओगे expression. Yes, who will tell me how can I calculate IV when I have EV and R? Yes. Very simple question. Question number one है ये. So like I is equal to E over R. So IV is equal to EV over R. बस. अगर आप आई वी ले रहे हो तो ई वी आना चाहिए और वो गिवन है. बस तो आपका आंसर आ गया 220/100. सो 2.2 एम्पियर, दैट इज वर्चुअल करंट, दैट इज आई वी. हु विल टेल मी इन प्योरली रेजिस्टिव सर्किट हाउ मच पावर इज कंज्यूम्ड? हमने एक पूरा आर्टिकल किया है इसका. हु विल टेल मी कि पावर कंज्यूम का फॉर्मूला क्या आ रहा था? डू यू रिमेम्बर? Yes, students are here. Do you remember? Shivam?
शिवम, याद है क्या फॉर्मूला था पावर का इन प्योरली रेजिस्टिव सर्किट? ये मैम कॉस डेल्टा फाइव वाला लगाएंगे, क्या था वन आ जाएगा सर, कॉस फाइव वन होगा, बट ट्रू पावर वाज इक्वल टू अपेरेंट पावर, सो ट्रू पावर इज इक्वल टू वर्चुअल पावर व्हिच इज ईवीआई। तो याद होगा आपको इसमें पावर फैक्टर वन था, रेशियो ऑफ ट्रू पावर टू अपेरेंट पावर वाज वन, सो दैट मींस ट्रू पावर दैट इज एवरेज पावर दैट इज वर्चुअल पावर। वर्चुअल पावर क्या है? ईवीआई। तो वी हैव ईवी आल्सो, आईवी आल्सो, नाउ सॉल्व फॉर दिस 220 into 220 by 100, ठीक है, तो ये आ गया आपका 484 वॉट। सो द पावर कंज्यूम्ड इन दिस काइंड ऑफ सर्किट इज 484 वॉट। इज दैट क्लियर? लेट अस सी सेकेंड क्वेश्चन। द पीक वोल्टेज ऑफ एन एसी सप्लाई इज 300 वोल्ट। तो ये क्या गिवन है आपको? What is this? EV, E naught, ठीक है? What is the RMS voltage? EV निकालना है हमें, आपको E naught दिया हुआ। RMS value of current is 10 ampere, what is the peak current? Very simple, दो parts और पूछे हुए, चलो बताओ फिर। Who will tell? Data क्या है? डेटा इज ए पार्ट, द पीक वैल्यू ऑफ सप्लाई इज, अब ई नॉट दिया हुआ है आपको 220 वोल्ट, 300 वोल्ट। व्हाट इज आरएमएस वैल्यू ऑफ ईएमएफ और वर्चुअल वैल्यू ऑफ ईएमएफ, ठीक है? व्हाट इज द आरएमएस वोल्टेज? यस शिवम, विच फॉर्मूला यू विल यूज? मैम ई नॉट बाय रूट टू वाला। यस, तो बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है यहाँ पे, EV इज इक्वल टू ई नॉट बाय रूट टू। अब बी पार्ट इज द आरएमएस वैल्यू ऑफ करंट इन द सर्किट इज 10 एम्पियर, ठीक है? व्हाट इज द पीक करंट? व्हाट इज द पीक करंट? आरएमएस वैल्यू गिवन है, पीक करंट क्या है, ठीक है? हाँ शिवम, yes, what is the formula now? Again the same thing. And वही same ही लगेगा, I not by root 2 वाला। तो अब IV is equal to I not by root 2. So what is I not? That is root 2 times IV. So the answer is 10 root 2. Okay, so this is simple formula based question. Question number 3. A 44 millihenry inductor is connected to the supply now. What is RMS value of current? So identical to question number 1, the difference is now we have purely inductive circuit. Ab isme resistor nahi laga hua, inductor laga hua hai. Theek hai? So same way we can treat 7.3. So inductance is 744 millihenry. This is inductance given, you can convert into Henry by putting the value of milli. Okay, it is connected to 220 volt. Again, EV is 220. And frequency of AC is given 50 hertz. Right. Find RMS value of current in the circuit. So IV is equal to EV over resistance of the circuit. What is the resistance in inductor called? एसी सर्किट कंटेनिंग इंडक्टेंस ओनली कॉल्ड, क्या कहते हो? बोलो, रेजिस्टेंस ऑफ एसी सर्किट कंटेनिंग इंडक्टेंस ओनली, उसके रेजिस्टेंस को क्या बोलते हैं? शिवम, इंडक्टेंस। हाँ, इंडक्टेंस नो, एक्सएल, एक्सएल क्या है? इंडक्टिव रिएक्टेंस, एक्सएल, ठीक है? रेजिस्टेंस ऑफ दिस सर्किट इज कॉल्ड रिएक्टेंस, इंडक्टिव रिएक्टेंस, एक्सएल। एंड सबसे पहले हमें एक्सएल निकालना पड़ेगा। एक्सएल का फॉर्मूला क्या है? ओमेगा एल। एंड व्हाट इज ओमेगा? 2 पाई न्यू। तो न्यू इज गिवन, एल इज गिवन, तो ये एक्सएल आ जाएगा यहाँ से। अब उसको यहाँ पे आप पुट करोगे 220 ओवर एक्सएल, 2 पाई न्यू इंटू एल,
So you will solve this and you will get the current in ampere. So you will get your virtual current, RMS current. Is that clear? कौन सा सर्किट दिया है आपको ध्यान से देखना होगा. ऐसे ही सेम वे आपको कैपेसिटर का क्वेश्चन दिया हुआ है, वहां पे आपने रेजिस्टेंस को XC ले लेना. ठीक है, लेट अस शेयर द सी द नेक्स्ट क्वेश्चन 7.4. देखो ये आपका कैपेसिटर का है, 60 माइक्रो फैरेड कनेक्टेड टू दिस, फाइंड आरएमएस वैल्यू ऑफ करंट अगेन. ठीक है, तो अब इसको भी ऐसे कैलकुलेट करते हैं. ठीक है, यू ट्राई योरसेल्फ बेटर. अब इस केस में हम रेजिस्टेंस को क्या बोलते हैं? एसी सर्किट कंटेनिंग कैपेसिटेंस ओनली. हियर ईवी इज 110 वोल्ट. अगेन फ्रीक्वेंसी ऑफ एसी इज गिवन. सो द रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट इज कॉल्ड एक्ससी नाउ, एंड एक्ससी इज 1/ओमेगा. ठीक है, तो पहले आपको ये सॉल्व करना पड़ेगा, 1/2 पाई न्यू सी, दैट इज एक्ससी. सो व्हाट इज आईवी? आईवी इज इक्वल टू ईवी ओवर एक्ससी. IV is equal to EV over XC. बस अब इसको पुट करिए और सॉल्व कर लीजिए. So that is EV into 2 pi new C. EV आपका 110 into 2 into 3.14 into 50 into 60. कितना दिया? माइक्रो, 60 माइक्रो, 60 into 10 raised to power minus 6. तो ये आपका करंट आ जाए. So see how we have substituted different values. ठीक है, सो ये तीन क्वेश्चंस तो बिल्कुल ऐसे ही हो गए. एसी सर्किट कंटेनिंग रेजिस्टेंस ओनली, कंटेनिंग इंडक्टेंस ओनली, कंटेनिंग कैपेसिटेंस ओनली. तो तीन क्वेश्चन तो आपके यही हो गए. अब आगे हमारे और कंपोनेंट्स के साथ आएंगे. सो फर्स्ट हैव अ लुक एट बोथ द क्वेश्चंस. इफ देयर इज एनी डाउट यू कैन आस्क. है कोई डाउट? यस स्टूडेंट्स, फील फ्री टू आस्क. नो डाउट्स? चलिए, लेट अस सी द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ, 7.5. इन क्वेश्चन 7.3, 7.4, ये जो अभी हमने दोनों क्वेश्चन किए, ये वाले, व्हाट इज द नेट पावर अब्सॉर्ब्ड बाय ईच सर्किट ओवर अ कंप्लीट साइकिल? यस, कौन बताएगा? नेट पावर कंज्यूम्ड बाय आइडियल इंडक्टर एंड आइडियल कैपेसिटर, हमने सॉल्व किया हुआ है, ये पूरा आर्टिकल डिराइव किया हुआ है, बताओ क्या था? यस, All the answers Shivam is going to give. Yes, Shivam. Ma'am, इनको हम wattless circuit कहते हैं, तो power consume zero आती है. Yes, very good. In both the circuits, power consumed is zero. ठीक है, inductor capacitor दोनों में power consumed zero है. Clear है ये आपको? ठीक है, चलिए. तो पावर कंज्यूम जीरो है. लेट अस रीड आउट द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ, 7.6. ऑब्टेन रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ एलसीआर सर्किट विद एलसी एंड आर ऑल द थ्री, एंड व्हाट इज द क्यू वैल्यू? चलो, कौन बताएगा मुझे इसका फॉर्मूला? रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ एलसीआर सर्किट का फॉर्मूला कौन बताएगा? यस, हाँ जी बोलो. बोलो बोलो. हाँ जी, हाँ शिवम बताओ, बताइए. ओमेगा इज इक्वल टू 1/√LC. यस, चलो सॉल्व करो इसको. सॉल्व करिए इसको फिर. और क्यू फैक्टर का क्या फॉर्मूला है? व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ क्यू फैक्टर? कौन बताएगा क्यू फैक्टर? उसमें भी ऑल द थ्री कंपोनेंट्स आर देयर, एल सी एंड आर, ऑल द कंपोनेंट्स आर देयर. ठीक है, तो 7.6 क्वेश्चन है, एल सी आर नोट कर लेते हैं. L है 2 हेनरी, C is 32 माइक्रो फैरेड, ओके, एंड R is 10 ओम. सो वी हैव टू फाइंड बोथ द थिंग्स, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, वी हैव टू फाइंड
resonant frequency as well as Q factor. So formula of resonant frequency is 1 by under root LC and Q factor is 1 by R under root L by C. ये बच्चे फॉर्मूले जब तक आपको लर्न नहीं होंगे ये वाला यूनिट तो बिल्कुल नहीं होगा बिकॉज ऑल द क्वेश्चंस आर बेस्ड ऑन दीज बेसिक्स ओनली. तो ये तो आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा. ये एक्सप्रेशंस आपको नहीं आएंगे तो होगा नहीं. सो एल इज 2, कैपेसिटेंस इज 32 माइक्रो. ठीक है, तो ये हो गया 1/64 और इंटू 10^-3, तो 1000 हो गया और अंडर रूट 64 8 हो गया. तो इसको सॉल्व कर लो, ये आपका क्यू फैक्टर आ गया. ओके फाइन, ठीक है जी. कोई डाउट इसमें? दोनों फॉर्मूले आते होंगे तो आराम से हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है, चलिए लेट अस सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. आओ 7.7. अ चार्ज 30 माइक्रो फैरेड कैपेसिटर इज कनेक्टेड टू 27 माइक्रो मिली हेनरी इंडक्टर. व्हाट इज एंगुलर फ्रीक्वेंसी ऑफ फ्री ऑसिलेशंस ऑफ द सर्किट. अब ये एलसी ऑसिलेटर देखो, अब एल और सी दिए हुए हैं तो ये एलसी ऑसिलेटर बेसिक्स हैं ये सारे. सो लेट मी नोट डाउन द डेटा. योर एल इज हाउ मच इज एल? 30 माइक्रोफेरेड इज कैपेसिटेंस एंड योर इंडक्टेंस इज 27 मिली हेनरी, राइट? What is the natural frequency of free oscillations of LC oscillator? They are asking. Who will tell me kya formula tha frequency of LC oscillator? What was the formula for frequency of LC oscillator? Kaun batayega? Yes, all of you have to participate. Aditya. Aditya, aap bataoge formula? What is the formula for natural frequency of oscillations of LC oscillator? Aditya. आदित्य, समृद्धि आप बताओ. समृद्धि, तुषार, तुषार देखो किसी नम नहीं पता. वही सेम फ्रीक्वेंसी है जो यही है, यही से निकाल लो. सो फ्रीक्वेंसी इज 1/2 pi अंडर रूट एल सी. Those who are not attending the classes and not watching the videos also, उनको तो problem आ ही रही होगी ना. तो यही वाला formula है, तो इसमें put कर दो values and solve. चलिए find out what is the answer. 1/2 pi, take care of the units. ठीक है, milli means 10^-3, micro means 10^-6. तो take care of the units for sure. चलो इसको solve करिए. नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसी की कंटिन्यूएशन है 7.8. सपोज इनिशियल चार्ज ऑन कैपेसिटर इन 7th क्वेश्चन इज 6 मिली कूलम. व्हाट इज टोटल एनर्जी स्टोर्ड इनिशियली, व्हाट इज टोटल एनर्जी एट लेटर टाइम. अब 6 मिली कूलम का चार्ज भी दे दिया है. चलो पहले तो ये पार्ट करिए. नाउ द चार्ज इज ऑल्सो गिवेन 6 मिली कूलम. सो हाउ मच एनर्जी इज स्टोर्ड इनिशियली, दैट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी. Half Q square by C, पता है ना आपको. To start with, LC oscillator has electrostatic energy with the capacitor, given by the formula half Q square by C. Later on, the energy becomes magnetic. Later on, the energy is magnetic given by half LI square. Given by the formula half LI square. पर हमारे पास I नहीं है तो उन्होंने solve करने को तो नहीं कहा है. बस फॉर्म पूछी है कि कौन सी फॉर्म होगी, तो वो मैग्नेटिक एनर्जी होगी, राइट? सो वी हैव टू सॉल्व फॉर दिस एनर्जी आल्सो. पहले फ्रीक्वेंसी निकालिए जितनी भी आ रही हर्ट्ज में, आफ्टर दैट यू हैव टू फाइंड द एनर्जी. सो 6 × 10^-3, 6 × 10^-3 ओवर कैपेसिटेंस इज 30 माइक्रो.
ठीक है, तो ये माइनस थ्री माइनस थ्री इसके साथ कैंसल आउट हो गया, ठीक है, सिक्स फाइव जार, और ये आपका आ गया सिक्स बाय टेन पॉइंट सिक्स जाओ. सो दिस मच एनर्जी इज देयर विद द कैपेसिटर, यस, इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी. तो पहले एनर्जी इलेक्ट्रिकल है, बाद में ये मैग्नेटिक हो जाएगी. हैव यू फाउंड द आंसर ऑफ फ्रीक्वेंसी? फ्रीक्वेंसी कितनी आ रही है स्टूडेंट्स? हाउ मच इज द फ्रीक्वेंसी? बोलो बच्चे, फ्रीक्वेंसी कितनी आ रही है? सॉल्व नहीं हुई अभी तक. सॉल्व दैट. क्वेश्चन नंबर नाइन. LCR circuit again with these as LCR connected to variable frequency 200 volt AC supply. So, ye 200 volt is EV. When the frequency of supply equals the natural frequency of the circuit, means they are talking about resonance. They are talking about frequency matching. What is the average power transferred to the circuit in one complete cycle? Then, so us case mein kitni power transfer ho rahi hai one complete cycle? तो कैन यू आइडेंटिफाई द सर्किट? ये कौन सा सर्किट है? विच सर्किट इज दिस? मैं वैल्यूज नोट करती हूँ, आप मुझे ये बताइए विच सर्किट इज दिस. यस, एल इज 1.5 हेनरी, आर इज 20 ओम and C is 35 micro farad. Capacitance voltage is 200 volt. So we have to find when the frequency matching takes place, how much average power is transferred. Yes, did you find the answer? Resonance ke case mein ye circuit kiske equivalent ho jayega? Ye kaun sa circuit? It was LCR circuit, all the three components were given, but when resonance takes place, then the circuit is converted into purely resistive circuit. Kal humne ki thi na sari resonance ki conditions, so it becomes a purely resistive circuit. L and C aise lagega ki present hi nahi hai. L and C are not present, that means, okay, so in that situation kya wo behave karega? Purely resistive circuit ke tarah. और एवरेज पावर कंज्यूम्ड कितनी होगी? ट्रू पावर विल बी इक्वल टू वर्चुअल पावर, ईवी आईवी, ठीक है, सिंपली ईवी आईवी होगा. ये रहा आपका ईवी, तो आईवी कैसे निकालोगे आप? आईवी विल बी ईवी ओवर इंपीडेंस ऑफ द सर्किट, बट एट रेजोनेंस इंपीडेंस जेड बिकम्स मिनिमम इक्वल टू रेजिस्टेंस. ये सारे पॉइंट्स आपने किए हैं कि रेजोनेंस पे जेड इक्वल टू आर हो जाता है, मिनिमम हो जाता है. सो दिस इज EV into EV by R, EV square by R. So find now the answer by putting in the values. So L और C को आपने कुछ नहीं करना है इस केस. L और C का कोई रोल ही नहीं है यहाँ. 2000. So the power is 2 किलो वॉट और 2000 वॉट है. Is that clear? Yes, any doubt? Any doubts regarding this, students? कोई doubt है इसमें? बच्चे से something, yes or no? 10th question देखिए. 10th question. A radio can tune over frequency range of a portion of microwave या medium wave है ये. ब्रॉडकास्ट बैंड फ्रॉम 800 किलोहर्ट्ज़ टू 1200 किलोहर्ट्ज़. इफ इट्स एलसी सर्किट हैज एन इफेक्टिव इंडक्टेंस ऑफ 200 माइक्रो हेनरी, व्हाट मस्ट बी द रेंज ऑफ वेरिएबल कैपेसिटर? आपको मैंने बताया था कि ये जो कॉन्सेप्ट है रेजोनेंस का, इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस का, रेडियो ट्यूनिंग में यूज होता है. सो दैट इज व्हाट दे आर सेइंग. आपने सिंपल फॉर्मूला यूज करना है, सी इज इक्वल टू लैम्डा न्यू. C is equal to lambda nu use करना है दो frequencies के corresponding. नहीं, यहाँ पे frequency दी हुई है ना 800 और LC circuit की inductance दी हुई है, हमें capacitance निकालना. तो for tuning natural frequency is equal to frequency of radio wave. हाँ, तो फिर ऐसे करते हैं,
कि दोनों के कॉरेस्पॉन्डिंग रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी निकाल लेते हैं। दो फ्रीक्वेंसीज पे रेजोनेंस हो रही है, दैट मींस, ठीक है, एंड द फॉर्मूला फॉर रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी इज 1/2 pi under root LC, स्क्वायर बोथ साइड्स, इसको अगर स्क्वायर करें फ्रीक्वेंसी है 800 से 1200 kHz, और इंडक्टेंस नोट कर लेते हैं 200 μH एंड फ्रीक्वेंसी 800 to 1200 kHz। ओके, सो दिस इज योर रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, स्क्वायर बोथ साइड्स, सी निकालना है ना, सी इधर ले आइए। नाउ वी आर टू फाइंड रेंज ऑफ कैपेसिटेंस, तो सी वन आएगा 4π² एल सेम है, न्यू नॉट 1² और सी टू आएगा आपका इससे, ठीक है। चलिए तो अब दोनों फ्रीक्वेंसीज पुट कर दो यहाँ पे, दोनों फ्रीक्वेंसीज पुट कर दो, एक ये और एक 1200 यहाँ पे, और L सेम है, तो C1 C2 आपके पास रेंज ऑफ कैपेसिटेंस आ गया, यू विल गेट द रेंज ऑफ कैपेसिटेंस कॉरेस्पॉन्डिंग टू दीज टू फ्रीक्वेंसीज, ठीक है। चलो सॉल्व करो इसको, आंसर बताओ मुझे कितना आ रहा है, कैपेसिटेंस आपकी माइक्रोफेरेड में आएगी मोस्ट प्रॉब्ली। चलिए सॉल्व इट करो बच्चे, सॉल्व करो जल्दी से, हरी अब टेल मी द आंसर, आई वांट एन आंसर वेदर यू आर डूइंग इट और नॉट। ओके, सो टेल मी द आंसर टुमारो।